Good morning, students. I am Miss Anju, your GK teacher. आपका फर्स्ट चैप्टर है अमेजिंग एनिमल्स। वन वर्ड क्वेश्चंस होंगे। अ लार्ज फ्लाइटलेस ऑस्ट्रेलियन बर्ड लाइक एन ऑस्ट्रिच। ये मतलब एक ऑस्ट्रेलिया का एक बर्ड है ऑस्ट्रिच, उसके जैसा दिखने वाला बर्ड बताना है आपको, तो वो है ईमू। और फ्लाइटलेस यानी जो उड़ नहीं सकता। सेकेंड, a bird can fly backward also. It is the smallest bird of the world. दुनिया का छोटा बर्ड जो कि उल्टा उड़ सकता है, मतलब अपनी उल्टी दिशा में। तो वो उस आंसर है हमिंग बर्ड, जिसकी जिसकी हाइट होती है 7.5 सेंटीमीटर टू 13 सेंटीमीटर। नेक्स्ट, अ एनिमल दैट इज फाउंड इन द सी, इट हैज़ 8 आर्म्स। जो हमें सी में देखने को मिलेगा और उसके 8 आर्म्स होते हैं, तो आंसर क्या होगा? ऑक्टोपस। नेक्स्ट, व्हाट इज द ओनली मैमल दैट कैन फ्लाई। एक ऐसे मैमल का बताना है नाम जो उड़ सकता है, तो वो है बैट। कीवी इज फाउंड इन विच कंट्री। कीवी किस कंट्री में पाई जाती है? आंसर होगा न्यूजीलैंड। हाउ मैनी टीथ डज अ फॉक्स हैव।